हेलो दोस्तों। तो आज हम अपना लैपटॉप ओपन करेंगे और हम उसमें रैम कैसे लगाते हैं वो आपको सिखाएंगे। उसके लिए हमें चाहिए होगा एक स्क्रू ड्राइवर सेट और एक प्लास्टिक कार्ड, जो कि क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जो भी आपके पास एक प्लास्टिक का कार्ड अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। ये स्क्रूज़ है, इनको आपको ओपन करना पड़ेगा। ये बैटरी को हम पहले ओपन कर लेते हैं। बैटरी को ओपन हमने कर लिया है, इसको साइड में रख देंगे। लैपटॉप रख के फिर हम इसको स्क्रू ड्राइवर बॉक्स चाहिए होगा हमको। इसको हम असेंबल कर लेते हैं। फिर हम एक एक करके स्क्रू ओपन करेंगे। सबसे पहले हमने सेंटर वाला ओपन किया है। ऐसे करके हम एक एक करके सभी ओपन कर लेंगे। दूसरा भी स्क्रू निकाल लिया, तीसरा भी निकाल लिया, चौथा स्क्रू भी निकाल लिया। ये बैटरी के नीचे दो स्क्रू हैं, वो भी हम निकाल लेंगे। और ये रबड़ जो है, इसके नीचे भी स्क्रू रहते हैं, तो मैं अपना ये डीवीडी राइटर खोल लेता हूँ। अभी हम लैपटॉप ओपन करेंगे। प्लास्टिक कार्ड को हमें हल्का सा उसकी बॉडी से अलग करना है, हल्का सा स्लाइड करते हुए लेकर जाना है। आपको क्लिक की वॉइस सुनाई देगी। बहुत ही मेहनत भरा काम है। अभी ये खुल गया है। अब धीरे धीरे करके हम चारों तरफ से उसके हुक्स निकाल लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, लैपटॉप ओपन हो गया है। ये देखिए, ये रैम है, ये बॉडी है, ये सीपीयू फैन है। इसकी आप सफाई भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक एक्स्ट्रा एसएसडी कार्ड अगर आपको लगाना हो, मेरे लैपटॉप में नहीं है, आपको लगाना है तो आप लगा सकते हैं M.2। इसको ओपन करने के लिए पहले हम ये लॉक जो इसमें लगे है उसको अनलॉक कर लेंगे। फिर ये रैम बाहर निकाल लेंगे। ऐसे ही सेम आप इसको वापस से फिट कर सकते हैं। जब आप इसको लगाएंगे तो आप ध्यान रखें कि ये ऐसा उठा हुआ होना चाहिए। देख सकते हैं आप, रैम को हमने लगा दिया है वापस से। ऐसे ही आप एक नया रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। वापस से हम इसको अब बंद कर देंगे। एक एक करके स्क्रू, जो भी हमने स्क्रू निकाले थे वो सब हम वापस, पहले तो सीपीयू को लॉक कर देंगे। लैपटॉप की बॉडी को लॉक कर दिया है। फिर ये रबर के नीचे से जो हमने स्क्रू निकाले थे वो निकाल के हम वापस से लगा देंगे उसमें। एक एक करके सभी को लगा देंगे। दोस्तों, ये बहुत ही मेहनत भरा काम है। सभी स्क्रू लगा देंगे। रबर के नीचे वाले सभी स्क्रू फिट हो चुके हैं।
अब हम बॉडी वाले स्क्रू लगाएंगे। दोस्तों याद रखना है, जो सेंटर वाला जो स्क्रू है वो हमको सबसे लास्ट में लगाना है, डीवीडी राइटर लगाने के बाद। मैंने पहले ही लगा दिया, अभी मैं इसको खोल दूंगा वापस से। अगर आप ये पहले लगा देंगे तो आपका डीवीडी राइटर अंदर ही नहीं जाएगा। अभी बैटरी वाले स्क्रूज लगा देंगे। अभी बैटरी को इंसर्ट करते हैं। अभी डीवीडी राइटर को इंसर्ट कर देंगे। उसके बाद हम लास्ट में सेंटर वाला स्क्रू उसको टाइट कर देंगे। थैंक यू दोस्तों।